ये अद्भुत है ना? कितना प्यारा। बस करो जॉर्ज। जॉर्ज, ध्यान से। स्केरी केस पर एक समस्या है। बेहतर होगा तुम जल्दी पहुंचो टीम टूलबॉक्स। आओ जॉर्ज, हमें काम करना है। हेलो टीम टूलबॉक्स। स्केरी केव पर एक आपातकालीन स्थिति है। क्रस्टी को दीवार की ऊंचाई पर एक सुनहरा 4 पत्तों वाला तिपतिया घास का पत्ता दिखा और वह उसे पाने के लिए उसकी ओर लपका। उसे उस पत्ते को पाने की इतनी जबरदस्त इच्छा है कि उसके पीछे वह खुद को भी खतरे में डाल रहा है। वह अपनी मंजिल के एकदम करीब था, लेकिन उसके वजन से दीवार टूटने लगी और क्रस्टी चट्टान के एक ढीले टुकड़े से लटक गया है। क्रस्टी को एक दर्दनाक गिरावट से बचाने के लिए तुम्हें तेजी बरतनी होगी। जितनी जल्दी हो सके वहां पहुंचो। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो जॉर्ज? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। उतरने के लिए उत्सुक। इस बार हम क्या खोज पाएंगे? अरे ये तो अटक गया है। मदद रास्ते में है। मैं उस तक कैसे पहुंचूं? मेरे पास एक योजना है। हम ये कर सकते हैं दोस्त। शायद हमने बहुत जल्दबाजी कर दी दोस्त। हमें इस पर अधिक मदद की जरूरत पड़ेगी। मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छा विचार है जॉनी। डंप ट्रक्स को मदद के लिए बुलाएं। वो हमेशा से कितना बलशाली और बहादुर रहा है। अनीमा वॉच क्रियाशील। अनीमा पॉग जाओ। कृपया वहां मेरी मदद करो। चलो इस अनीमा कार को बचाएं। हैं?
चलो हम ये करके रहेंगे। वो ठीक है। चलो ध्यान केंद्रित रखो। हाँ, ये सुरक्षित है। जितना जल्दी उतना बेहतर। मुझे बुरी भावना आ रही है। वाव! हैं? वो! बहुत बढ़िया टीम टूलबॉक्स। टीम वर्क ने हमें खूब बचाया और थोड़ी बहुत अच्छी किस्मत होने में कोई बुराई नहीं है। वो! चलो शुरू करें। चलो देखते हैं। अच्छा बच्चा, क्या तुमने वो सुना? हैं? बहुत बढ़िया, बढ़िया। अब ये मजेदार है। हो ही नहीं सकता। ए चुआवा, आज बहुत कारनामे किए। तुम्हें नहीं लगता टॉर्च? बढ़िया काम। टीम वर्क हमेशा के लिए। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। चलो चलें। उतरने के लिए तैयार हो जाओ टॉर्च। वो बाल बाल बचे। अरे सुनो, खुद को संभालो। चलो ठीक करें।
ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। बदमाश कुत्ता। वो मुझे सावधान रहना होगा। नहीं। हे? अब हम क्या करें हम? ठीक है। अनिमावॉच क्रियाशील। अनिमा पॉग जाओ। कोई है? हमें तुम्हारी मदद चाहिए। चलो उसे बचाते हैं। चिंता मत करो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। टीम टूलबॉक्स आ रही है। वाह! ये चलना चाहिए। खुद को संभालो। वो गजब का है। चलो चलो। हिम्मत मत हारो। बढ़िया काम। आज बहुत कारनामे किए। टीम टूलबॉक्स मिशन पूरा हुआ। चलो शुरू करें। अच्छा बच्चा। ए चुआवा, वुप्सी डेज़ी। मैं तुम्हारे लिए तैयार हूँ। मुझे बुरी भावना आ रही है। ठोश बदमाश कुत्ता। जायंट बीन पर एक समस्या है, तुम्हें जल्दी करनी होगी टीम टूलबॉक्स। टीम टूलबॉक्स सभी कॉल्स का जवाब दें। जायंट बीन पर एक आपातकालीन स्थिति है। क्रोकोडाइल ने कुछ ऐसा खा लिया है जो उसे नहीं खाना चाहिए था और अब वह उसके गले में अटक गया है। चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले, वो उसे नहीं निकाल पा रहा।
जल्दी से उसे ढूंढकर वो चीज निकालनी होगी इससे पहले कि उसका गला घुट जाए। मुझे और धीरे चलना चाहिए। बाप रे, टकराने से बचे। जरा ध्यान से। सब कुछ ठीक हो जाएगा। डरने की जरूरत नहीं। सही बोला जॉर्ज। चलो देखते हैं। क्या तुम वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ टॉर्च? याहू! गाड़ी चलाना मजेदार है। मैं इसके बारे में निश्चित नहीं। अब हम क्या करें हम? समझ गया। मेरे पास एक योजना है। अरे नहीं, ये क्या हो रहा है? लगता है तुम्हें कुछ मदद की जरूरत पड़ेगी। क्या हम वेलीफेंट को बुलाएं? तुम्हारा खोदक दोस्त। एनिमा वॉच क्रियाशील। एनिमा पॉग जाओ। कृपया अपनी शक्ति से सावधान रहो। ध्यान केंद्रित रखो। तुम सबसे शक्तिशाली हो। स्किपिडू। बढ़िया। खुद को संभालो। जरा ध्यान से। वो गजब का है। तुमने बहुत बड़ा हाथ मारा जॉनी। बहुत बढ़िया टीम टूलबॉक्स। हम सबको दावत मिलनी चाहिए। जरा धीरे। जॉनी और टॉर्च जो मिलके करे काम, वो है दोस्त महान।
आओ टॉर्च, हमें काम करना है। फ्यू! शुक्रिया दोस्त। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। अरे सुनो तुम दोनों, मार्टल रॉक पे एक समस्या है, जरा देखो। सारांश में ट्रैकोडाइल एक चट्टान के नीचे फंसा हुआ है और शायद उसका एक दांत भी टूट गया है। अनिमा वॉच तैयार। अनिमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ, चलो चलें। अरे सुनो, हैं? ऐसा कुछ भी नहीं जो अनिमा टूल ना कर सके। डरने की जरूरत नहीं। ये चलना चाहिए। उफ। चलो किसी दोस्त को बुलाएं। अनिमा वॉच क्रियाशील। अनिमा पॉप जाओ। सच में शायद हमने बहुत जल्दबाजी कर दी दोस्त।
दिखाई नहीं दिया। हाँ? बढ़िया। टीम टूलबॉक्स, मिशन पूरा हुआ। उफ। हाँ। टीम टूलबॉक्स कभी नहीं हारती। ओ, ओ, चलो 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 चलो। वो जॉनी, टॉर्च, अनीमा कार को तुम्हारी जरूरत है। चलो आओ टॉर्च, हमें काम करना है। हाय टीम टूलबॉक्स, विलीफेंट दहशत में है। वो जायंट बीम पर फूलों को नष्ट कर रहा है। ऐसा लगता है उसे सबसे सही फूल मिल नहीं रहा। लगता है वो अपने प्यार के लिए सबसे खूबसूरत फूल ढूंढ रहा है। टीम टूलबॉक्स, तुम्हें मदद करनी होगी। लगता है वो वैलेंटाइन्स के लिए बहुत जल्दी में है। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। टीम टूलबॉक्स आ रही है। ओ ओ हाँ? हो ही नहीं सकता। अब हम क्या करें हम? क्या तुम वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ टॉर्च? अच्छा बच्चा, ये काम करना चाहिए। हाँ। चलो हम ये करके रहेंगे।
वो ये अद्भुत है ना? चलो हम ये करके रहेंगे। हैं? हाय जॉनी, मुझे लगता है मुझे तुम्हारी मदद के लिए किसी को बुलाना चाहिए। क्या हम वहाँ पड़ी लकड़ियों से कुछ बना सकते हैं? एनिमा वॉच के उपयोग का समय आ गया है। एनिमा वॉच क्रियाशील। एनिमा पॉग जाओ। हे मेरे दोस्त, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। क्या तुम मेरी मदद करोगे? जल्दी करो। आओ टॉर्च, हमें काम करना है। ये बहुत बढ़िया होने वाला है। वो रहा। चलो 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 चलो। ए चुआवा, बढ़िया। हैं? अब हम क्या करें हम? एक बार फिर टीम टूलबॉक्स ने किया बेहतरीन काम। चलो शुरू करें। हो। Fiddlesticks! टीम के साथ काम करना सबसे बढ़िया है। ये बहुत बढ़िया होने वाला है। क्या तुम भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ टॉर्च? अच्छा बच्चा। वो हम सबको दावत मिलनी चाहिए। ओ आओ टॉर्च, हमें काम करना है। चलो टॉर्च, कुछ काम करना है। हाय टीम टूलबॉक्स, लगता है फ्रोजन लैंड पर बर्फ के नीचे कुछ जमा हुआ है। पहले मुझे लगा ये साधारण सी चट्टान है, लेकिन उसका आकार देखने के बाद मैंने तुम्हें बुलाया। देखो, ये विलीफेंट का बेलचा लगता है, लेकिन फिलहाल इतनी ठंड नहीं है कि विलीफेंट को जमा सके। टीम टूलबॉक्स,
तुम्हें मदद करनी होगी। कोई अनीमा कार खतरे में हो सकती है। अनीमा वॉच तैयार। अनीमा टूल तैयार। कुछ मजे करने के लिए तैयार हो टॉर्च? मदद रास्ते में है। चलो जल्दी चलें। हाँ चलो चलें। टीम टूल बॉक्स आ रही है। वाओ, जरा इसे देखो। हाँ? उफ, यही! वो गजब का है। वो क्या था? आउच! वाओ, चलो देखते हैं। मैंने ऐसी अनीमा कार कभी नहीं देखी। ये काम करना चाहिए। हाँ? हमारे लिए और काम टॉर्च हैं? टॉर्च बदमाश कुत्ता। अनीमा वॉच के उपयोग का समय आ गया है। अनीमा वॉच क्रियाशील। अनीमा पॉग जाओ। हे मेरे दोस्त, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। जल्दी करो। यहाँ फिसलन है, मुझे सावधान रहना होगा। चिंता मत करो, हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे। इसका लाभ उठाओ। वो तैयार दोस्त, टीम टूल बॉक्स इसे पलक झपकते ही ठीक कर देगी। अच्छा ठीक है, चिंता मत करो, टीम टूल बॉक्स इस पर जुटी है। ये चलना चाहिए। स्किपिडू। देखो टॉर्च, एक नई अनीमा कार। बढ़िया। चलो शुरू करें।
बढ़िया। जॉर्ज, दे ताली। बढ़िया काम, टीम वर्क हमेशा के लिए।